अगर आपके पास भी कोई इंडियन स्पीसीज का पैरोट है तो सावधान हो जाइए, क्योंकि अगर आप लोग सोचेंगे कि घर में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का रेड पड़ेगा और आप लोग सोचेंगे कि आप अपने इलीगल पैरोट को टॉयलेट में घुसा के रखेंगे तो बच जाएंगे, तो आप लोग गलत है। कल अचानक से फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने हमारे सिटी में रेड मार दिया और करीब 8 इंडियन स्पीसीज के पैरोट को लोगों के घर से रेस्क्यू किया है। और जिन लोगों ने भी इलीगल पैरोट पाला था उनके ऊपर केस लगा दिया है। जो लोग भी वेस्ट बंगाल से देख रहे हैं वो लोग सावधान हो जाओ, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया का तो मुझे पता नहीं, लेकिन वेस्ट बंगाल का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट है।